सोची। चिड़िया चावल लाई, कौवा दाल लाया। चिड़िया चालाक थी, वो कौवे से बोली, पहले मैं नहाने जाती हूँ, तुम खिचड़ी बना लेना। चिड़िया नहाने चली गई, कौवे ने खिचड़ी बना ली। चिड़िया नहा कर आई और कौवा बोला, अब मैं नहाने जाता हूँ, तुम खिचड़ी ठंडी कर लेना। कौवा नहाने चला गया। चिड़िया ने कौवे के पीछे से खिचड़ी ठंडी कर तो ली, पर कौवे के हिस्से की भी खिचड़ी सारी की सारी साफ कर गई और पलंग के नीचे जाकर छिप गई। कौवा नहाकर आया तो देखा कि ना तो खिचड़ी थी और ना ही चिड़िया। उसने इधर देखा, उधर देखा, ऊपर देखा, दाएं देखा, बाएं देखा, कौवे को चिड़िया कहीं भी नहीं दिखाई दी। बाद में कौवे ने पलंग के नीचे देखा तो चिड़िया तो छिपी हुई थी। कौवे ने चिड़िया की पूंछ पकड़कर जोर से खींची तो चिड़िया चिल्लाई, कौवा बोला, मेरी खिचड़ी क्यों खाई? मुझे माफ कर दो, मेरे मन में लालच आ गया था। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें दूसरों के हिस्से का नहीं लेना चाहिए, दोस्ती में धोखेबाजी नहीं करनी चाहिए। एक जंगल था।